इसके बाद पीटर कैरल से चाबी चुराकर उस क्लॉक को हटाता है, जिसके पीछे एक रहस्यमयी दरवाजा छिपा था। दरवाजा खोलते ही एक खौफनाक जीव अंदर आता है, एक लंबी सफेद बालों वाली डरावनी एंटिटी जो मकड़ी की तरह क्रॉल कर रही थी। वह पीटर का मजाक उड़ाती है। कैसा लगा अपने ही माता पिता को मरते देख? डर से कांपता पीटर कमरे में भागकर खुद को बंद कर लेता है। लेकिन बाहर ब्रायन और उसके दोस्त ट्रिक या ट्रीट के बहाने पीटर के घर में घुस आते हैं। उन्हें अंदाजा नहीं था कि अंदर खून से सना घर और कैरल की लाश उनका इंतजार कर रही थी। धीरे धीरे एंटिटी ने सभी पर हमला कर दिया, एक एक कर ब्रायन और उसके दोस्तों को मार डाला। आखिर में एंटिटी पीटर को तहखाने में घसीट ले जाती है, वहीं जहां वह खुद बरसों से कैद थी। यहाँ पीटर को उसकी असली सच्चाई पता चलती है। वह पहले मार्क की ही बेटी थी, लेकिन उसकी भयानक शक्ल के कारण